जय हैं दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टिप टॉप पर अगर दोस्तों आप भी बाटसब को डार्क मोड में करना चाहते हैं तो आप भी कर सकते हैं तो आपके लिए यहाँ पर कुछ नहीं करना ना कोई एप्लिकेशन डाउनलोड करना है ना कुछ कर आएंगे जहां से आप डार्क मोड जो है इसको चालू कर सकते हैं बाटसब पर तो आपके लिए क्या करना है वीडियो को पूरा बस से देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन दबाएं और और पर क्लेक करें ताकि और भी यहां पर आपके लिए जो है application डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है यहां से आपके लिए क्या करना है देखिए यहां से आपके लिए इस पर क्लिक करना है त्री डॉट पर क्लिक करने करेंगे यहां पर तो देखिए चलते हैं त्री डॉट पर क्लिक करते हैं फिर यह यहां पर आया है setting तो setting पर क्लिक करें तो setting पर क्लिक करने पर देखिए यहां पर setting पर क्लिक कर लिया इसके बाद आपके लिए क्या करना है यहां पर आपके लिए जो है chat का option दिया होगा तो इस पर क्लिक करना है तो इस पर क्लिक करते हैं इस पर क्लिक करने पर है आपके लिए यहां पर देखिए यहां पर लिखा याँ पर लिखा है दिस्पीली गिरे निप लिखा है थीम्स लिखा है थीम्स तो आप यहां पर जो है इसको चालू कर सकते हैं क्यांसे तो इस पर आप क्लिक करें क्लिक करने पर दे कि यहां पर हमने डार को पहले से अगर हम भी डार्क करना चाहेंगे तो यहां पर 3. पर क्लिक करेंगे, एक बार फिर से देख लेए 3. पर क्लिक करेंगे, फिर सेटिंग पर जाएंगे, सेटिंग पर जाने के बाद आपके लिए कहां पर जाना है, चैट्स, चैट्स पर क्लिक करना है, तो चैट्स पर क्लिक कर तो यह हमने dark कर लिया फिर इसके बाद क्या करना है OK कर लिया देखिए यह हमारा बार्टसपफ है पूरा dark हो गया देखिए यहाँ पर पूरा dark हो गया तो इस परकार आप भी इसको dark कर सकते हैं बहुत ही आसानी से ना कोई यहाँ पर आपके लिए कोई application डाउनलोड करना है ना कुछ सेटिंग से बस आपके लिए डर्क मोड जो है चालू करना है तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए क्यांसा लगा कमेंट के मादधम से जरू बताएं और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारी चैनल टिप टॉप को सस्क्राइब कर लें बेल आइकन दबाएं और ओल पर क्लिक करें ताकि ओल वीडियो की नोडिपिकेशन आप कहां तक पहुँचे और जादा से जादा वीडियो को सेयर करें वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट के माद दम से जरू बताएं कि एह वीडियो आपके लिए कैसा लगा तो आज की वीडियो बस इतना ही जय हिंद